वर्लपूल स्टेन वॉश अल्ट्रा वॉशिंग मशीन आज मैं करीब 9 साल से यूज़ कर रहा हूँ। बहुत बढ़िया चल रहा है और मैं आज इसलिए इसका रिव्यू दे रहा हूँ। बहुत ही बढ़िया है और मैं यूज़र्स को चाहता हूँ, रिकमेंड करता हूँ हाईली। देखिए इसमें 10 साल का वारंटी भी है मोटर में और ये अभी नया जैसा चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, अंदर में कोई रस्ट वगैरह नहीं है और बहुत बढ़िया चलता है। और इसका जो कंट्रोल पैनल है वो भी आज तक देखिए बहुत बढ़िया कंडीशन में है और बहुत बढ़िया चलता है। तो मैं ये प्रोडक्ट वर्लपूल का सबको रिकमेंड करता हूँ।